तो हेलो दोस्तों, मैं हूं पीपी यानी पाकिस्तानी पहलू एक और वीडियो के साथ हाजिर। ये वीडियो भाई दिखाना चाहता हूं पाकिस्तान की उस मीडिया की जो अपने प्रिंसिपल्स को लेके बात कर रहा है कि मतलब हाँ, वहां पे प्रिंसिपल्स को लेके बात करते हैं लेकिन यहाँ पे प्रिंसिपल्स को लेके बात नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ पे प्रिंसिपल्स को लेके क्यों बात नहीं करते? क्योंकि हमें तो पाकिस्तानी से बहुत ज्यादा प्यार है। हम उनके चैनल्स पे जाते हैं, मतलब अपने क्रिकेटर्स से ज्यादा उनके क्रिकेटर्स को सब्सक्राइब करते हैं, सुपर चैट करते हैं, उनको हम पैसा भेजते हैं यहाँ से, है ना। लाइक हरभजन सिंह, वीरेंद्र सहवाग, इनके जाके एक बार फॉलोवर्स देख लो, इनके एक बार जाके ना तुम सब्सक्राइबर्स देख लो, पता लग जाएगा। और एक बार जाके तुम शोएब अख्तर का देख लो, पता लग जाएगा तुम्हें। तो तुम किसकी साइड खड़े हो ये पता लग जाएगा। तो शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं इनके प्रिंसिपल्स और भुखमरी में कितना डिफरेंसेस है। ये जो बात हो रही है कि पाकिस्तान को इंडिया के साथ ट्रेड ओपन कर देनी चाहिए, आपको लगता है कि वाकई इतनी सीरियस सिचुएशन है फूड इन्फ्लेशन और फूड शॉर्टेज के हवाले से कि अब इस तरफ हमें ये कड़वा घूंट हमें बेशक लगे लेकिन हमें पीना पड़े? हिलाल साहब, आपका क्या मानना है? आप लगता है कि ये प्रिंसिपल स्टांस से हटने की मुतरादिफ होगा? बिल्कुल ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, कोई नहीं मर रहा है। थोड़ी सी आप अपने प्रिंसिपल्स के लिए महंगा चीज नहीं बर्दाश्त कर सकते। मुसलमानों और कश्मीरियों के कातिल को जाके ट्रेड करना है उनसे, जब आपने कहा है आप नहीं करेंगे, और बिल्कुल सही कहा था, जो भी एक्सपेंस हो दो, अपने प्रिंसिपल्स को मत कॉम्प्रोमाइज करो। हम आलू और प्याज से ब्लैकमेल होते हैं? थोड़ा अगर और भी देना हो दो सब्सिडीज, मगर अपने प्रिंसिपल्स में मत कॉम्प्रोमाइज करें। कमाल है इनको। इस आदमी, इस कातिल जो कश्मीर को रद्द और यूनाइटेड नेशंस रेजोल्यूशन को खत्म किया है, आप उससे जाके टमाटर और प्याज लेना चाहते हैं? For God's sake। लेकिन हिलाल साहब, फिर इस पे भाई किसने कहा अपने प्रिंसिपल्स खत्म करो? मत करो, भूखे मारो। यहाँ तो भूखे मर रहे हो। और यूएन रेजुलेशंस क्या है हिलाली, तेरे को पता है? हैं? इतना बड़ा सर में तू तो सरसों का तेल लगा और खुद के पिछवाड़े में घुस जा तू, ना तेरी आवाज निकलेगी फिर ना तू चीखे मार पाएगा। ये पढ़ा लिखा कहते हैं इसको। ये बहुत पता नहीं कुछ रह चुका है, एम्बेसडर वगैरह कुछ अच्छी पोस्ट पे रह चुका है बंदा, और इसको ये नहीं पता यूएन रेजुलेशन क्या है। खिलाफ वर्जी कर रहा है यूएन रेजुलेशंस की। खिलाफ वर्जी कौन कर रहा है तुझे नहीं पता? इसने क्या डॉक्यूमेंट्स नहीं पढ़ेंगे? पढ़े होंगे, लेकिन वही है ना, इनका एक नैरेटिव सेट है। भूखमरी में मर रहे हो, तुम्हें प्रिंसिपल से याद आ रहे हैं, है ना। और दूसरी बात यहाँ की रही भाई, यहाँ पे तो तुम्हें टमाटर प्याज के पीछे भूखमरी में तो नहीं मर रहे, खा पी रहे अच्छे से, फिर भी इनको देख रहे हो। तुम्हारे लोगों को मारा जा रहा है, तुम्हारे लोगों पे हमला किया जा रहा है, तुम्हारे फौजी शहीद होते हैं, लेकिन क्या जाके इनको फंड भी करते हो तुम। तो मैं तभी तो कहता हूँ पाकिस्तानी तुमसे कहीं ज्यादा अच्छे हैं, पेट्रियोट है। नफरत करते तो करते हैं भाई वो, इनको किसी ने दिखा दिया बस खाली हाँ हम तो प्यार करते हैं इंडिया से, और फिर जाके हमारे थोक के भाव वहां पे बैठ जाते हैं इनके चैनलों पे, पप्पियां झपियां करते हैं, फंडिंग भी करते हैं, यहाँ से व्यूअर्सशिप भी देते हैं, पैसा भी देते हैं, और अपनी मरवाते भी हैं वहीं से। मजा आता है? शर्म आती है? मजा ले लो, शर्म ले लो, शर्म ले लो, दोनों में से एक चीज ले लो। तो शर्म आती है तो देखने को बंद करो, और नहीं शर्म आती तो चुल्लू भर पानी में जाकर डूब मरो। क्योंकि यही लोग तुम जो फंड करते हो उनको देखते हो, यही पैसा आके अगेंस्ट यूज होता है इंडिया के। फिर चाहे वो कश्मीर हो, 26/11 हो, ऐसे और भी होते रहेंगे। ये कुत्ते वाली हरकतों से बात तो आनी नहीं है, तो तुम मरते रहोगे। तुम्हारी जान की कोई कीमत नहीं है। तुम्हें बस खाली थोड़ा सा प्यार प्रेम दिखा दिया, ओहो हो, फिर तो दिल खोल के तुम अपना पिछवाड़ा फाड़ के इनकी पुर्ता फाड़ के पहुंच जाओगे, है ना। तो शर्म कर लो। कड़वा लेकिन सत्य भैया, कड़वा बोलता हूँ लेकिन सही बोलता हूँ। तो काउंटर क्वेश्चन ये होता है ना कि आपने इतनी देर से वो बंद भी अगर किए रखा तो उन्हें क्या फर्क पड़ा है? ना तो वो अपने 5 अगस्त के एग्जाम को वापस लेने के लिए तैयार है, तो उससे उन्हें फर्क भी तो नहीं पड़ा। नहीं पड़ा, बड़ी अच्छा, वो खुश भी हो। तुम उनको क्यों देख रहे हो भाई? आप उनकी तरफ क्यों देख रहे हैं? आप अपना देखें। योर प्रिंसिपल्स, आपके पास नहीं है प्रिंसिपल्स, स्टैंडर्ड्स। ठीक है, मैं जान की अमान पाऊँ तो अर्ज करूँ, मैं उनके इस मौक़िफ़ बिल्कुल भी एग्री नहीं करता। प्रिंसिपल कब होते हैं? जब अवाम हो। वो कहते हैं अवाम बचेगी तो प्रिंसिपल भी बच जाएंगे। गुजारिश सिर्फ इतनी है कि आप अभी दुबई से प्याज मंगवा रहे हैं, आपको पता है कि वो प्याज है कहाँ का? वो असल में इंडियन प्याज ही है जो पहले इंडिया से दुबई जाएगा और दुबई से यहाँ आएगा। खिलाली साहब की बात से मैं 100% एग्री करूँ। अगर वसाइल हो तो आपके पैसे कर्जे देने के लिए है, नहीं तो आप सब्सिडी देंगे कहाँ से? अगर हम, वो कहते हैं गंजी धोएगी क्या और निचोड़ेगी क्या? अगर हमने अपने अवाम के पास ही उनको कुछ देने के लिए ना हुआ तो हम कश्मीरियों की क्या मदद करेंगे? लेकिन अप्रोच नहीं है कि मैं फौरन के साथ तजारत जो है वो खोल लेनी चाहिए। कौन कहता है लोग मर जाएंगे अगर आलू और प्याज थोड़े महंगे आए? बताए तो सही यार। इस दिशा में आपने एक स्टांस लिया है, तो अब आप कह रहे हैं कि वो स्टांस गलत था, दे दो आलू प्याज के लिए। शारक पाकिस्तान का खत्म हुआ है और ये मोदी खत्म कर रहा है, और आप कह रहे हैं हम उसके साथ हैं। जी ब्रिगेडियर साहब, हम गेटेड कम्युनिटीज में रहते हैं, हमारे 1000 किलो भी हो जाए तो आप खरीद सकते हैं। ये उस आदमी से पूछे जो शाम पे जिसके पास रोटी नहीं है, वो मर नहीं रहे। आप, हमारे जमीर मर गया है कि जब हम उसको देखते हैं वो खाली देश की में वो 3 साल की बच्ची या 2.5 साल की बच्ची हाथ मार रही है और अपने मुंह में डाल रही है। ये गलत की बातें जो है ना, ये बाद में करे, पहले लोगों का पेट भरे। उसको क्या कश्मीर की पड़ी हुई है? आप उससे पूछते उस बच्ची से कि कश्मीर क्या है और गलत की बात क्या हो रही है। उनको अपने पेट की पड़ी हुई, शाम को रोटी नहीं है, लोग भूख से मर रहे हैं, लोग एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं खाना खाने के लिए।
क्यों नहीं मर रहे लोग? कौन कहता है लोग नहीं मर रहे हैं? और हम बात कर रहे हैं कि जी ये कर देंगे और मोदी को वो कर देंगे। अपने लोगों को बचाएं। और दूसरी बात यह है कि इससे कश्मीर के कॉज को क्या फायदा होगा अगर पाकिस्तान में एक गरीब आदमी जो है जो टमाटर इतने महंगे ले रहा है, या कश्मीरियों को उसको क्या फायदा होगा कि हम महंगी चीजें लें? हिंदुस्तान को भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। मतलब अगर हम उनसे कोई टमाटर मंगा लें या प्याज मंगा लें या कोई सब्जियां मंगा लें, तो हम हिंदुस्तान को कोई वैसे तो नहीं कर रहे क्योंकि बहुत बड़े पैमाने के ऊपर उनके साथ तिजारत कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में हिंदुस्तान के साथ तिजारत करने में कोई मुज़ायका नहीं। ये कौन है? पहली बात तो पहले ये बताओ, तुम दुबई से ही खरीदो, यहां से तुम्हें लेने की जरूरत नहीं है। और दूसरी बात भाई, तुम लोग जो इनको देखते हो, तुम्हारे कौन से टमाटर प्याज बिक रहे हैं? तुम्हारे कौन से टमाटर प्याज नहीं मिल रहे? तुम्हें कौन सा खाना नहीं मिल रहा? या फिर तुम इनको देखोगे नहीं तो भूखे मर जाओगे? ये प्रिंसिपल की बात कर रहे हो जो भूखे मरने साले। और तुम्हारे कोई प्रिंसिपल, कोई आदर्श, कोई उसूल ही नहीं है, है ना? वो 4 थप्पड़ मार के जाएगा, तुम्हारी माँ बहन को गाली देगा, तुम्हारी औलादे मार देगा, फिर जाके तुम उसके तल में चाटोगे, फिर है ना? थोड़ी सी मीठी बातें कर देगा, ओहो बाबूजी गलती हो गई, ओहो बिल्कुल हमने गलत किया, जाके तुम उसकी पप्पियां लोगे, फोटो पे चिपक जाओगे उसके, हैं कतई इमरान हाशमी बन के करने लग जाओगे। फिर तो शर्म आती नहीं है बिल्कुल भी। तुम्हारे ही घर में घुस के तुम्हें ही मार के चले आते हैं, तुम्हारे ही जवान शहीद होते हैं, तब भी शर्म नहीं आती है। जाके इनके चैनलों पे बैठोगे, अरे तुम तो सेफ रहा करो, तुम तो बड़ी अच्छी हो, तुम तो बड़े अच्छे हो भाई, कीप इट अप। पिछवाड़े में घुस जाओ ना, कीप इट अप के। इसके लाली के सर पे सरसों का तेल लगाओ और बैठ जाओ उसके सर पे, घुसा लो उसका सर, शर्म आए, नहीं तो फिर इसका सर घुसवा के मर जाओ। जो साले भूखे मर रहे हैं वो प्रिंसिपल की बात कर रहे हैं, लेकिन तुम्हारे प्रिंसिपल से नहीं है कुछ भी। मतलब कि तुम्हारी कोई औकात भी नहीं है। फिर तो तुम्हारे घर वालों को पेल दो, तुम्हारी माँ बहनें छेड़ दो, कुछ भी कर दो उनके साथ, तो फिर तब भी चुप रहोगे तुम तो, है ना? तब भी जाके पप्पियां लोगे इनके। वही है ना कि तुम्हारे घर का कोई गया नहीं जिसके चिथड़े उठाए हो तुम लोगों ने, बोटियां उठाई हो, झाड़ू से धोया हो, नहीं उठाया ना कभी। तो तुम्हें प्यार आएगा, ह्यूमैनिटी दिखाओगे तुम, इन सुअर के बच्चों के लिए ह्यूमैनिटी दिखाओगे, इनको प्यार दोगे। जो ये मत बोलना कि पूरा पाकिस्तान पूरा पाकिस्तान एक जैसा है। यहाँ पे ब्लास्ट होते थे, यहाँ पे कुछ होता था तो ये लोग वहां पे मिठाइयां बांटते थे, बंगड़े पाते थे ये लोग। ये वही कौम है, फिर चाहे वो शोएब अख्तर हो, फिर चाहे कोई और भी हो। यहाँ के बच्चे में इतनी नफरत है ना, ताकि देख लो वीडियोस। लेकिन तुम लोगों की आंखों पे पता नहीं कौन सा पट्टी बंदी पड़ी है, कौन सी प्यार की पट्टी कहते हैं। हाँ, प्यार में इंसान अंधा होता है, बस लड़की के प्यार में पढ़ो, धोखों के प्यार में नहीं। अभी यही चीज बोले हैं कि भाई नेपाल का बंदा देख लो एक बार, श्रीलंकन देख लो, नहीं वहां नहीं देखेंगे भाई। भूटान के देख लो, वहां नहीं देखेंगे। प्यार इनको यहीं दिखता है सारा, जहां पे साले जिहादी पैदा होते हैं, फिर चाहे वो बांग्लादेशी हो चाहे वो पाकिस्तानी हो, यहीं प्यार इनका उमड़ता है बिल्कुल। उस दिन प्यार पूछूंगा जिस दिन तुम्हारे घर में घुस के कोई तुम्हारा यही पाकिस्तानी होगा, उस दिन बात करेंगे। बाकी भाई मैं गलत हूं या सही हूं कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ। बाकी मैं पीपी चलता हूं, मिलता हूं आप सबको किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।